नमस्कार दोस्तों, आपका स्वागत है आपके यूट्यूब चैनल एक ऑनलाइन पैट में। आज की इस वीडियो में बात करने वाले हैं लखीसराय डिस्ट्रिक्ट के बारे में। जी हाँ दोस्तों, आपके लखीसराय डिस्ट्रिक्ट में आपका जो एग्जामिनेशन होने वाला है, टाइपिंग टेस्ट का एग्जाम होने वाला है, उसकी डेट पब्लिश कर दी गई। चलिए हम आपको बताते हैं कैसे चेक करना है। कार्यपालक सहायक जॉब की जो टाइपिंग टेस्ट का एग्जाम डेट आई हुई है, तो सबसे पहले आपको क्या करना है, लखीसराय डिस्ट्रिक्ट की ऑफिशियल वेबसाइट पर आना है। उसके बाद आपको नीचे आ जाना, व्हाट्स न्यू के ऑप्शन पर आप लोग देख पा रहे हैं, यहाँ पर दिया गया है एजुकेशन 2018 जो भी आपकी पुरानी नोटिस आई थी, इसी लिंक में आई थी। तो आपकी जो टाइपिंग एग्जाम की एग्जामिनेशन डेट है वो भी इसी लिस्ट में प्रोवाइड की गई। तो आपको यहीं पर क्लिक कर देना है, एक नया पेज ओपन हो जाएगा कुछ इस तरह का। उसके बाद आपको देख पा रहे हैं सीधा आपको नीचे आ जाना है, और नीचे आने के बाद आप लोग देख पा रहे हैं यहाँ पर दिया गया है टाइपिंग टेस्ट एग्जामिनेशन डेट, जो कि 19 जनवरी को पब्लिश की गई है। और यहाँ पर आपकी जो नोटिस दी गई है, आपको डाउनलोड पर क्लिक कर लेना है और उसके बाद पीडीएफ को डाउनलोड कर लेना। हमने पहले से डाउनलोड कर रखा है, इसको डायरेक्ट ओपन कर लेंगे, कुछ इस तरह का आपका ओपन हो जाएगा। और आप लोग देख पा रहे हैं यहाँ पर दिया गया है बिहार सरकार समरडाले लखीसराय स्थापना शाखा दिया गया है। कार्यपालक सहायक के पहले निर्माण के क्रम में अभ्यर्थियों को सूचना, चलिए जान लेते हैं सूचना के बारे में। दिया गया दिनांक 29/12/2018 को जिला स्तरीय चयन समिति द्वारा कार्यपालक सहायकों का पहला निर्माण 2018 हेतु अभ्यर्थियों के मैट्रिक में प्राप्तांक के आधार पर कटाव निर्धारित किया गया था, जो कि हमने आपको वीडियो बनाकर सूचित किए थे कि आपके कटाव जो है 10th के परसेंटेज के अकॉर्डिंग बनाया गया है, और जिसकी सूचना संबंधित अभ्यर्थियों को समाचार पत्रों एवं लखीसराय जिला के वेबसाइट के माध्यम से दी गई थी। और कटाव के आधार पर योग्य कुल 4072 अभ्यर्थियों का कंप्यूटर दक्षता, यहाँ पर जो टाइपिंग टेस्ट एग्जाम आपका होने वाला है, टोटल कैंडिडेट 4072 कैंडिडेट शामिल होने वाले हैं टाइपिंग एग्जाम में। और जो आपका टाइपिंग एग्जाम चलने वाला है 27 जनवरी से 28 जनवरी तक चलेगा, आप लोग यहाँ पर देख पा रहे हैं। और जो भी विवरण बताया गया, चलिए जान लेते हैं और किसके अकॉर्डिंग किस टाइम को आपका एग्जाम होगा। तो आप लोग देख पा रहे हैं यहाँ पर आपको सबसे पहले परीक्षा केंद्र के बारे में बताया गया, उसके बाद आपकी परीक्षा की तिथि दी गई है। और आपका जो एग्जाम होने वाला है टाइपिंग टेस्ट का 2 चरणों में होने वाला है, यानी कि सॉरी दोस्तों 2 पालियों में होने वाला है, फर्स्ट मीटिंग एवं सेकेंड मीटिंग। आप लोग यहाँ पर देख पा रहे हैं, जो कि फर्स्ट मीटिंग में जब आपका एग्जाम होगा 10 AM से 1 AM होगा, उसके बाद द्वितीय मीटिंग में जो होगा आपका 2 PM से 5 PM होगा। इस तरह से आप लोग देख पाएंगे। और उसके बाद चलिए जान लेते हैं एग्जाम सेंटर कैसे आपको चेक करना है। आपकी जो यहाँ पर आईडी नंबर दी गई है, तो सबसे पहले आप लोग अपना सेंटर देख लीजिए। यहाँ पर दिया गया प्रधानमंत्री कौशल युवा केंद्र लखीसराय और हिंद विकास परिषद सदर अस्पताल के नज़दीक लखीसराय। हम आपको बता दें, जिनका यहाँ पर आईडी नंबर दिया गया है, आपका एग्ज़ाम 27 जनवरी से 28 जनवरी को होगा। और 27 जनवरी को फर्स्ट मीटिंग जिनका एग्ज़ाम होने वाला है, उनका आईडी नंबर इस कॉलम में दिया गया है। जी हाँ दोस्तों, और बताया गया है कि जो आईडी नंबर है EXA/ करके, उसके बाद 22/7, और यहाँ पर जो भी 4440 हैं, उसके बाद 8 है। तो इस आईडी नंबर से और इस आईडी नंबर के बीच में जो भी आईडी नंबर आती है जिन कैंडिडेट का, उनका एग्ज़ाम 27 जनवरी को फर्स्ट मीटिंग में 10 AM से 1 AM होने वाला है। इसी तरह से आप लोग सेकंड मीटिंग में चेक कर लीजिए, जो भी ये आईडी नंबर दिया गया, इस आईडी नंबर से इस आईडी नंबर के बीच में जो भी आईडी नंबर आती है, उनका एग्ज़ाम सेकंड मीटिंग होगा सेम डेट, यानी 27 जनवरी को। उसी तरह आप लोग 28 जनवरी वाले चेक कर लीजिएगा, जिनका जो आईडी नंबर दी गई है, 2 आईडी नंबर, इन आईडी नंबर के बीच में आपका आईडी नंबर आता है, तो आपका एग्ज़ाम 28 जनवरी को होगा। इस तरह आप लोग चेक करेंगे। और उसके बाद आपका जो दूसरा सेंटर दिया गया है, कुशल युवा स्किल डेवलपमेंट सेंटर शिवम सिनेमा हॉल के नज़दीक कवैया लखीसराय, ये भी सेम डेट को एग्ज़ाम होगा, 27 जनवरी और 28 जनवरी को ही होगा। और जिनका आईडी नंबर आप लोग देख पा रहे हैं, इस कॉलम के बीच में दिया गया है। और जो 2 आईडी नंबर दी गई हैं, इन आईडी नंबर के बीच में अगर आपका आईडी नंबर आता है, यानी 47 से 76 के बीच में, तो आपका एग्ज़ाम 27 जनवरी फर्स्ट मीटिंग लिया जाएगा। और आपका सेंटर कुशल युवा वाला रहेगा, दूसरे नंबर के कॉलम वाले ध्यान दीजिएगा दोस्तों, उनके बारे में मैं बता रहा हूँ। और जिनका आईडी नंबर यहाँ पर 80 से 64 के बीच में आता है, उनका सेकंड मीटिंग होगा। इस तरह से आप लोग चेक कर लीजिएगा। इसी तरह से 28 तारीख का होगा। फिर यहाँ पर दिया गया है बिहार पॉलिटेक्निक महाविद्यालय विद्यापीठ चौक के नज़दीक लखीसराय, तीसरा सेंटर है। इस तरह से आप लोग तीसरे सेंटर के बारे में चेक कर लीजिएगा, जो भी आईडी नंबर के बीच में आएगा उनका फर्स्ट मीटिंग, फिर सेकेंड मीटिंग, इस तरह से फिर 28 जनवरी का एग्जाम लिया जाएगा। उसके बाद आप लोग नीचे आएंगे तो यहाँ पर देख पा रहे हैं दिया गया है, सभी अभ्यर्थियों को सूचित किया जाता है कि वे प्रथम पाली हेतु अपने निर्धारित परीक्षा केंद्र पर 9 बजे पूर्वाह्न एवं द्वितीय पाली हेतु 1 बजे अपराह्न में उपस्थित होना सुनिश्चित करेंगे। यानी आपका जो टाइपिंग टेस्ट का एग्जाम है
10 बजे से होने वाला है, तो आपको 9 बजे पहुंच जाना है। फर्स्ट मीटिंग वाले जिनका एग्ज़ाम है, तो क्या है कि आप अपना एग्ज़ाम सीट वगैरह चेक कर लेंगे और आपको सारी जानकारी वहां पर मिल जाएगी। और अगर आप लेट पहुंचते हैं तो आपको बहुत ज़्यादा परेशानी उठानी पड़ेगी। और यहाँ पर देख पा रहे हैं 1 बजे वाले जिनका एग्ज़ाम है सेकंड मीटिंग, वो भी 1 बजे पहुंच जाएंगे, जिनका यानी कि 2 बजे से एग्ज़ाम स्टार्ट होगा। तो 1 बजे जब पहुंच जाएंगे तो आप लोग को क्या है कि अपना एग्ज़ाम सीट वगैरह चेक कर लेंगे। तो आई होप दोस्तों आपको आगे कोई प्रॉब्लम नहीं होगी और आप अच्छे से एग्ज़ाम दे पाएंगे। उसके बाद आप लोग देख पा रहे हैं कुछ आवश्यक कागजात हैं जो को आपको एग्ज़ाम के साथ लेके जाना पड़ेगा एग्ज़ाम देने के लिए। जैसे कि दिया गया, जो आपने फॉर्म ऑनलाइन आवेदन करते समय जो आपका एप्लीकेशन फॉर्म मिला था यानी कि पावती पत्र, उसको साथ में लेके जाना है। और दूसरे नंबर पे आधार कार्ड और उसके ओरिजिनल कॉपी एंड डुप्लीकेट कॉपी दोनों लेके जाना है। और एक रंगीन फ़ोटो लेके आपको जाना है। उसके बाद यहाँ पर दिया गया है कि सभी अभ्यर्थियों को सूचित किया जाता है, अगर आप निश्चित डेट को निश्चित पाली में अपना एग्ज़ाम देने नहीं पहुँचेंगे, यानी निश्चित जो टाइम आपको दिया गया है सेकेंड मीटिंग या फर्स्ट मीटिंग, तो आपको दोबारा से एग्ज़ाम देने का मौका नहीं दिया जाएगा और आप दावा आपत्ति भी नहीं कर सकते हैं। तो यहाँ पर साफ कर दिया गया है। तो जो लोग भी वीडियो देख रहे हैं, अगर उनका यहाँ पर आईडी नंबर है तो आप लोग एग्ज़ाम देने जाइए, दोबारा से आपको मौका नहीं मिलेगा। और यहाँ पर दिया गया है कि हिंदी टाइपिंग टेस्ट सभी अभ्यर्थियों को सूचना है, हिंदी टाइपिंग टेस्ट एवं अंग्रेजी टाइपिंग टेस्ट जिला स्तरीय चयन समिति द्वारा निर्धारित न्यूनतम अंक प्राप्त करना अनिवार्य होगा। आप लोग देख पा रहे हैं न्यूनतम से न्यूनतम अंक आपको प्राप्त करना है। और जो भी आगे का अपडेट होगा आपके लखीसराय के ऑफिशियल वेबसाइट पर मिल जाएगा और हम आपको इसी तरह से वीडियो बनाकर सूचित कर देंगे। आई होप दोस्तों आपको सारी बातें समझ में आ गई होंगी। अगर आपको मन में कोई भी सवाल उठ रहा है तो आप कमेंट कर दीजिए, मैं आपको रिप्लाई दूंगा और रिप्लाई करके आपको कोशिश करूंगा कि आपकी सारी कन्फ्यूजन दूर कर देंगे। आई होप दोस्तों आपको वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक कर दीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और हमसे जुड़ जाइए। फिर मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय, टेक केयर।